अबे तूने मेरा पपीता खराब कर दिया, माफ कर दो भाई, मैंने देखा नहीं था। चल आराम से उठा। कल्लू के बच्चे, तुमसे एक काम ढंग से नहीं होता। चल छोड़ दे, मैं अकेले ही उठा लूंगा। बाप रे, कमर टूट गई। आज तो मोटे की खैर नहीं। अबे ये सब काम तेरे बस की नहीं है, चल जल्दी से घर चलते हैं। अरे नहीं, मैं इसे खा के जाऊंगा। अबे मोटे, तेरा आलू किधर है? अरे भाई, मैंने आलू को भूनने के लिए इस आग में डाला था, पता नहीं ये कहाँ चला गया, मिल नहीं रहा।